हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज करने वाले हैं हम इस Xiaomi X टीवी का साउंड चेक। तो अभी बताता हूँ आपको इसका साउंड कैसा है, आपको इसकी तरफ जाना चाहिए या नहीं। तो ये भी दिखाता हूँ मैं आपको गाना चला के। पहले इसकी आवाज़ तेज कर दूँ फुल। तो मैं इसको चालू कर रहा हूँ गाने को। इसका साउंड तो बहुत तेज है। यहाँ पे इसके स्पीकर्स लगे हैं, दो स्पीकर है, सिर्फ दो स्पीकर्स में इतनी तेज आवाज़ आ रही है। बहुत तगड़ा ही साउंड सेटअप है इसका। अगर आप इस टीवी की साइड जाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल जा सकते हैं। इस प्राइस रेंज में बहुत ही तगड़े स्पीकर आते हैं इसमें।